सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल क्रेज चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों आप तो जानते होंगे कि यूट्यूबर्स के लिए साउंड क्वालिटी कितना मैटर करता है उनके वीडियोस में, लेकिन ऐसे में आपका बजट उतना हाई नहीं होता कि आप उन कॉस्टली माइक्स को अफोर्ड कर पाओ। तो आज आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए। मैं आपको ये बोया BY-M1, ये MI का एयरफोन और ये जेनेरिक माइक के बीच में साउंड कंपैरिजन दिखाने वाला हूं। तो आज आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं आसिफ आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे चैनल टेक्निकल क्रेज में। तो बिना देरी किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो आवाज़ आप सुन रहे हैं ये सुन रहे हैं बोया के BY-M1 से। दोस्तों आपको साउंड क्वालिटी कैसी आ रही है, कैसा आपको दिख रहा है बैकग्राउंड नॉइस का रिडक्शन, और कैसा आपको दिख रहा है, मतलब कैसा आ रहा है आपको साउंड क्वालिटी, कितना हाई आ रहा है। तो दोस्तों ये जो माइक है ये 1400 रुपये में मिलता है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दोस्तों अगली जो आप आवाज़ सुनेंगे वो सुनेंगे इस जेनेरिक माइक से। तो दोस्तों चलिए अब हम स्विच करते हैं। दोस्तों जेनेरिक माइक को मैंने लगा दिया अपने फ़ोन में, तो आप सुन ही सकते हैं इसका कैसे ऑडियो क्वालिटी है। तो दोस्तों मैं आगे इसलिए आ चुका हूँ कि पीछे था मैं, और आगे अभी इसलिए आ चुका हूँ क्योंकि ये जेनेरिक माइक का तार ज़्यादा लंबा नहीं है, लगभग 1 मीटर का है, इसलिए मैं पीछे नहीं हूँ। और जो ये बोया BY-M1 का तार है ये बहुत ही लंबा है, आप देख सकते हैं ये 20 मीटर का लगभग तार है। तो जान सकते हैं 20 मीटर कितना है और 1 मीटर कितना है, इसका 20 गुना लंबा तार है, इसलिए मैं खड़े होकर दूर से वीडियो रिकॉर्ड कर सकता हूं। तो दोस्तों ये आप आवाज़ सुन सकते हैं कि किस तरह का ऑडियो क्वालिटी आ रहा है। तो अगर आपको ये माइक खरीदना है तो इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ से जाकर खरीद सकते हैं अगर आपका बजट कम हो। दोस्तों अगली जो आवाज़ आप सुनेंगे वो सुनेंगे इस MI के बेसिक ईयरफोन से। तो दोस्तों चलिए स्विच करते हैं। दोस्तों ये जो आवाज़ सुन रहे हैं आप सुन रहे हैं इस MI के बेसिक ईयरफोन से, जो मुझे मिला था 459 रुपये का। आप me.com से खरीद सकते हैं, सबसे कम दाम वहीं पे मिलेगा आपको। वैसे 399 इसका दाम है और 60 रुपये आपको लगेगा डिलीवरी चार्ज। तो दोस्तों आप सुन सकते हैं इसका कैसा नॉइज़ रिडक्शन है या फिर कैसा इसका क्वालिटी है। तो आप सुन सकते हैं इसका क्वालिटी मुझे तो बहुत अच्छा लगता है ये माइक क्वालिटी, क्योंकि ये अच्छे आप ईयरफोन से गाने भी सुन सकते हो और इसे रिकॉर्ड भी कर सकते हो। और अगर आप माइक खरीदोगे तो उसमें रिकॉर्ड कर सकते हो। दोस्तों आपको अगर अच्छा लगे तो इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाकर खरीद सकते हो। दोस्तों अगली जो आप आवाज़ सुनेंगे वो सुनेंगे फ़ोन के इंटरनल माइक से। हालांकि मैंने वीडियो के शुरू में इसको मेंशन नहीं किया था, लेकिन फ़ोन का इंटरनल माइक कैसा परफॉर्म करता है इस इन्वायरमेंट में तो आप देख ही सकते हो। तो दोस्तों चलिए स्विच करते हैं। दोस्तों ये जो आप आवाज़ सुन रहे हैं ये फ़ोन के इंटरनल माइक से सुन रहे हैं। हालांकि मैं बहुत ज़ोर से बोल रहा हूँ, लेकिन फ़ोन का इंटरनल माइक इतने दूर की आवाज़ को कैप्चर नहीं कर पाता है। दोस्तों अगर मैं इसी जगह बोया BY-M1 करूँ, अगर मैं अभी बताता हूँ, मैं अभी पीछे आ रहा हूँ तो आपको आवाज़ बहुत ही कम सुनाई दे रहा होगा, लेकिन अभी मैं इसमें बोया BY-M1 को लगाऊंगा और वहां से भी रिकॉर्ड करूंगा तो आपको साउंड क्वालिटी का डिफरेंस पता चल ही जाएगा। दोस्तों चलिए फिर स्विच करते हैं। दोस्तों मैंने प्लग कर लिया फिर से बोया BY-M1 को यहाँ पर, तो आप आवाज़ सुन सकते हैं क्या क्या डिफरेंसेस थी उन सब माइक्स में। दोस्तों अभी मैं थोड़ा सा बगल में हूँ तो आपका आवाज़ कैसा आ रहा था, तो अब मैं दूर जा रहा हूँ तो आप सुन ही सकते हो कैसा इसका साउंड आएगा आपको। दोस्तों अभी मैं कैमरा से लगभग 5 मीटर की दूरी पे हूँ, तो आप सुन ही सकते हो कि कैसा आवाज़ आ रहा था। जैसे पहले आ रहा था वैसा अभी आ रहा होगा, क्योंकि ये जो माइक है मैं कनेक्टेड रखा हूँ और इसका तार इतना लंबा है कि आप बहुत दूर से वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो। तो दोस्तों आप आप सोच ही सकते हो कि इतनी दूर से आप वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हो और आराम से आप वीडियोस में ऑडियो क्वालिटी को अगर आपको मर्ज करना है तो भी कर सकते हो। अगर आपको प्रैंक शूट करना है तो आप उसमें मर्ज कर सकते हो वीडियो ऑडियो को, क्योंकि प्रैंक शूट करना है तो दूर से आपको कैमरा रखना पड़ेगा, नहीं तो अगर पास में कैमरा रखोगे तो लोग समझ जाएंगे कि प्रैंक कर रहे हो। दोस्तों यही था मेरा वीडियो, देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये कंपैरिजन अच्छा लगा और आपको ये कंपैरिजन यूजफुल लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, और अगर आपको कोई भी माइक खरीदना है तो नीचे लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, दोस्तों वहाँ से जाकर आप खरीद सकते हैं। दोस्तों देखने के लिए धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।